दुनिया में पावन अयोध्या धाम है, जहाँ पे चलता श्री राम का नाम है। ओ दुनिया में पावन अयोध्या धाम है, जहाँ पे चलता श्री राम का नाम है। सरयू की धारा उत्तर में बहती है, सरयू की धारा उत्तर में बहती है। आते जाते भक्तों से वो कहती है, डुबकी लगाने से मिल